हेलो पेरेंट्स। आज मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी। यहाँ मैंने एक तरफ कुछ पक्षियों के नाम लिख दिए हैं और दूसरी तरफ लिख दिए हैं उनकी आवाजें। आप पहले दोनों साइड के शब्दों को बच्चों से करवाइए रीडिंग और फिर करवाइए मैचिंग। बच्चों को इन आवाजों को मुंह से निकालने को कहिए। जैसे आप बोले चिड़िया तो बच्चे बोले ची ची। इसे करने में बच्चों को बहुत मजा आता है। और बाद में दोनों साइड के पैरों को सेम कलर से करवाइए हाईलाइट। तो कैसी लगी आपको आज की एक्टिविटी शीट?